एक सुंदर और शांत घर में एक नन्हा सा बच्चा रहता था, जिसकी आंखें बहुत ही खूबसूरत और मासूम थीं। उस बच्चे की मम्मा बहुत प्यार करने वाली थी और उनके साथ रहता था एक छोटा सा सफ़ेद रंग का प्यारा पप्पी। हर सुबह मम्मा ऑफिस जाने से पहले अपने बच्चे को प्यार से चूमती थी और पप्पी से कहती थी, मेरे बच्चे का ध्यान रखना, मम्मा शाम को आएगी। पप्पी अपनी पूंछ हिलाकर मानो कहता, फिक्र मत करो मम्मा, मैं हूं ना। जैसे ही मम्मा घर से निकलती, घर में हल्की सी खामोशी छा जाती। नन्हा बच्चा अपनी पालना में हिलता और तभी उसकी आंखें खुल जाती। पप्पी तुरंत दौड़कर उसके पास आ जाता। वो बच्चे के खिलौने को हल्के से आगे बढ़ाता और बच्चा मुस्कुरा देता। लेकिन अचानक बच्चा रोने लगता। पप्पी घबरा जाता, लेकिन हार नहीं मानता। वो झुनझुना हिलाता, टिन टिन, और बच्चा हंसने लगता। पप्पी पास बैठकर एक सच्चे रक्षक की तरह पहरा देता। कुछ देर बाद बच्चा फिर रोता है, इस बार भूख से। पप्पी को याद आता है, मम्मा दूध की बोतल टेबल पर रखती हैं। वो अपनी नन्ही नाक से बोतल को धक्का देता, बोतल फिसलती है लेकिन गिर जाती है। पप्पी दरवाजे की तरफ दौड़ता है और जोर से भौंकता है। पास की आंटी आवाज़ सुनकर आती हैं और कहती हैं, अरे बच्चे को दूध चाहिए। आंटी बच्चे को दूध पिलाती है और पप्पी गर्व से पास बैठा रहता है। दूध पीते पीते बच्चा सो जाता है। धूप की हल्की किरणें कमरे में आती हैं। पप्पी पालने के पास बैठकर एक पल के लिए भी नहीं सोता। एक मक्खी बच्चे के चेहरे के पास आती है, भिन भिन। पप्पी तुरंत उसे भगा देता है। कोई भी मेरे बच्चे को परेशान नहीं करेगा, जैसे उसकी आंखें कह रही हों। अचानक बाहर से आवाज़ आती है। पप्पी सतर्क हो जाता है, हल्की सी भौंक देता है, फिर चुपचाप बैठ जाता है। थोड़ी देर बाद बच्चे की चादर नीचे खिसक जाती है। बच्चा ठंड महसूस करता है और रोने लगता है। पप्पी तुरंत चादर को अपने मुंह से पकड़ता है और बहुत ध्यान से बच्चे को ढक देता है। फिर वो दरवाजे की तरफ दौड़ता है और जोर जोर से भौंकने लगता है। उधर ऑफिस में मम्मा का फ़ोन बजता है। पड़ोसन कहती हैं, पप्पी बहुत जोर से भौंक रहा है, कुछ तो हुआ है। मम्मा बिना देर किए घर की तरफ दौड़ पड़ती हैं। जब मम्मा घर पहुंचती हैं तो देखती है बच्चा चैन से सो रहा है और पप्पी उसके पास गर्व से बैठा है। मम्मा की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो पप्पी को गले लगाकर कहती हैं, तुम सिर्फ पालतू नहीं हो, तुम मेरे बच्ची के सच्चे रक्षक हो। शाम को तीनों साथ बैठते हैं, मम्मा, नन्हा बच्चा और वो सफ़ेद सा प्यारा पप्पी। उस दिन के बाद सब उसे कहने लगे, नन्हे बच्चे का हीरो पप्पी।